बजीज पैरोट में जेंडर कंफर्मेशन में मेल की नोज़ ब्लू होती है जबकि फीमेल की नोज़ वाइट होती है। जब वो ब्रीडर हो जाती है तो उसकी नोज़ ब्राउन शेड में आ जाती है। बट अक्सर दुकानदार पेयर बोल के पट्टे दे देते हैं और पट्टों में मेल फीमेल का कंफर्मेशन थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। पट्टों में मेल की नोज़ पर्पल शेड देती है जबकि फीमेल की नोज़ ब्लू शेड देती है। इस ब्लू शेड का खास बात यह है कि इसकी जो नाक के जो होल हैं उसके सराउंडिंग में आपको व्हाइट कलर के निशान नजर आ जाएंगे। अब पट्टा है या बड़ा, इसको पहचानने के लिए सिंपल है। इसकी आप आंखें देखें, पट्टों की आंखें काली होती हैं जबकि जो ब्रीडर होगा, जो बड़ा होगा, उसकी आंखों में आपको रिंग नजर आ जाएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।